नमस्कार साथियों, सभी का वेलकम। देखिए दोस्तों, बात करेंगे अपन स्टूडेंट का पेपर प्रति एग्जाम के बारे में। क्या अपडेट न्यूज है अपने पास। दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आयोजित आज की विज्ञप्ति है 10/12/2021 स्टूडेंट का पेपर संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2018। देखिए, स्टूडेंट टाइपिंग होगी अब। दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। स्टूडेंट का पेपर एग्ज़ाम है वो 21 मार्च 2021 को आयोजित किया गया था। और अब इसकी स्टूडेंट टाइपिंग है।